أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. سورہ بقرہ کی یہ میں نے آیت آپ کے پاس 185 پڑھی ہے، اس کا کچھ حصہ آپ کے سامنے پڑا ہے. اس پہ اگر غور کریں تو شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ماہ رمضان مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا. ہدی للناس، ہدایت ہے لوگوں کے لیے. وبینات من الہدى، اور واضح نشانیاں ہیں ہدایت میں سے. والفرقان، اور حق و باطل میں فرق کرنے والی ہے. فمن شاہد منکم الشہر فلیصمہ، تو بس جو کوئی اس مہینے کو پائے اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں رمضان کی آمد آمد ہے، لیکن اس بار رمضان بہت مختلف ہے. جیسے پہلا تھا ویسا نہیں ہے. مساجد بند ہیں. اس وقت رمضان المبارک کی اگر پچھلے سالوں پہ غور کریں تو اس ٹائم پہ تیاریاں ہو رہی ہوتی تھیں، افطاریوں کی تیاریاں ہو رہی ہوتی تھیں، مسجدوں کو صاف کیا جا رہا ہوتا تھا، مختلف جگہوں پر رمضان کے دروس کی تیاریاں ہو رہی ہوتی تھیں. جبکہ آج کل اگر دیکھا جائے تو اس لحاظ سے بڑی ویرانی ہے، دہشت ہے، دنیا نقصان ہے. مسجدوں میں جہاں جمعہ کے دن دل جھڑنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی، وہاں پر وہ کار ہے. بعض لوگ سوچ رہے ہیں کاش اس وقت رمضان نہ آتا، کیونکہ اس دفعہ ہم تراویح نہیں پڑھ سکیں گے، گھروں میں لوگوں کی افطاریاں نہیں کرا سکیں گے، جماعت سے نماز نہیں پڑھی جا سکے گی، اعتکاف نہیں ہو سکے گا. جو لوگ عمرہ کرنا چاہتے تھے وہ بھی اس سال عمرہ کرنے کے لیے نہیں جا سکیں گے. پھر ہم جو عام طور پہ دوستوں سے ہم ملتے تھے، ہاتھ ملاتے تھے، گلے ملتے تھے، وہ نیکی بھی ہم سے گئی. ہاتھ ملانے سے مسلمان سے جو ہاتھ ملاتا ہے تو اس کے گناہ جھڑتے ہیں. تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید یہ رمضان ابھی نہیں آنا چاہیے تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ مع العسر یسرا، یعنی بے شک ہر مشکل کے بعد کے ساتھ ہی آسانی ہے. اس بات پر اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مہینہ ہمیں ایسی حالت میں دیا ہے کہ ہم زندہ ہیں، ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتیں موجود ہیں. صحت کی سب سے بڑی نعمت موجود ہے ہمارے پاس، ہمارے اپنے چھتے موجود ہیں، اپنے گھر موجود ہیں، ہم ہوم لیس نہیں ہوئے. مسجدوں کے دروازے تو بند ہوں گے لیکن ہم گھر میں موجود ہیں، ہمارے پاس قرآن جیسی نعمت موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے جس طرح کا یہ رمضان ہے ہمیں دیکھ کر، یہ تکلیف اور دکھ تو ضرور ہے، لیکن اگر میں آپ کو ایک بات اس میں واضح کرنا چاہوں کہ ہم جو اس وقت سوچ رہے ہیں کہ رمضان ابھی نہیں آنا چاہیے تھا، تو میرا خیال سے جتنی زیادہ رمضان کی ہمیں اب ضرورت ہے اس سے پہلے کبھی نہیں تھی. اتنی ضرورت ہے آج ہمیں رمضان کی. ٹھیک ہے، پہلے بھی رمضان کی ضرورت تھی، ہم اللہ سے رمضان میں تو خاص طور پہ ہمارا ایک کلچر بن گیا کہ ہم نے رمضان کے مہینوں میں مسجد یا بات کر دینی ہے، ہم نے رمضان کے مہینے میں قرآن پاک کو بھی اٹھا دینا ہے، ہم نے رمضان کے مہینے میں بہت ساری ایسی نیکیاں روٹین کی اپنی ہماری تبدیل ہو جاتی ہے باقی مہینوں کے نسبت. لیکن آج کل اس ٹائم پہ جس طرح کی سچویشن چل رہی ہے، جو حالات چل رہے ہیں اوور آل پوری دنیا میں، تو اس وقت رمضان کی ہمیں بڑی ضرورت تھی. ہو سکتا ہے کہ رمضان اب اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بدلیاں جو ہیں وہ اس رمضان کی صورت میں آ کر ہم پہ سایہ کر دیں اور ہم گناہگاروں کی بخشش ہو جائے. ہو سکتا ہے کہ اس رمضان میں ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں تو وہ قبول ہو جائے. ہو سکتا ہے کہ اس رمضان میں ہم اللہ کے پیارے بن سکیں. اس لیے آج سے زیادہ ہمیں رمضان کی ضرورت کبھی نہ تھی. ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے کہ اللہ ہمیں یہ سلامتی اور صحت عافیت کے ساتھ یہ رمضان نصیب کرنا، کیونکہ ہر دن کا کوئی پتہ نہیں، اگلے لمحے کا پتہ نہیں، جو ہمیشہ سے ایسے ہے کہ ہمیں پتہ نہیں کہ کیا حالات ہوتے ہیں. لیکن جو آج کل کے حالات ہیں اگر آپ اس پہ غور کریں تو ہمیں اللہ تعالیٰ یہ میسج دے رہا ہے کہ اب ہوش پکڑ لو،
तुमने जो गलतियां की हैं उनसे बाज आ जाओ, जो गुनाह किए हैं उनसे बाज आ जाओ, वापस आ जाओ, अपने जुल्म खत्म कर दो। कोई हमसे ये आम तौर पे जो बात हो रही है तो हम कहते हैं कि अच्छा ये शायद अल्लाह का अजाब है, जिस जो बीमारी आजकल आप बहुत जगह मिल रही है, कोई मुसीबत आ गई है अल्लाह की तरफ से, कोई आजमाइश आ गई है। लेकिन हम ये जानते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से जब कोई आजमाइश आती है तो वो अल्लाह ताला बेसिकली हमें समझा रहा होता है, मैसेज दे रहा है कि हम समझ जाए। अगर हम अब समझ गए तो हमारे लिए आफियत है, और अगर हम ना समझे तो इससे बड़ी बला, उससे भी बड़ी बला, मजीद कुछ और भी आ सकता है। इसलिए हम जो रमजान हमारे पास अल्लाह की रहमत बनकर आ रहा है तो हमारा क्या काम है, हम अल्लाह को राजी करते हैं, हम उसके आगे झुक जाए, उसको मना लें अपने से। जैसे हम जब घर में कोई लूटता है तो हम उसको मनाते हैं, कैसे मनाते हैं, उसकी पसंद के सारे काम करते हैं, उसको चाहते हैं कि वो हमसे खुश हो, जब हमारी तरफ देखे तो हमसे खुश हो, उसकी पसंद के काम करेंगे, उसके आगे बिछ जाएंगे, किसी भी तरह से हम उसको मनाएंगे। तो क्या ये रमजान हमारे लिए इसलिए नहीं कि हम अल्लाह को मनाएं, उसके आगे झुक जाएं, उससे माफी तलब करें। हम अगर अफ्तारियां नहीं भी कर सकते इस टाइम पे, अगर आप देखें तो रमजान इतना खूबसूरत हमारे से महीना है और सबसे बेहतरीन वक्त है, अगर हम अल्लाह हम अफ्तारियां नहीं कर सक रहे हैं, हम लोगों को दिखाने के लिए कुछ नहीं कर सक रहे कि हम जी हम आज हमारी अफ्तारी हुई है, कल हमारी उन्होंने अफ्तारी करनी है, रिश्तेदारों की अफ्तारियां घर में इकट्ठे हो रहे हैं, मिल रहे हैं, तो अगर ऐसा नहीं कर सकते तो ये महीना सिर्फ हमारी अपनी जात के लिए है कि हम उसकी तरफ झुक जाए, हम उससे माफी तलब करें, उसको मना लें, उसकी पसंद के वो तमाम काम करें जिसका उसने हुक्म दिया, ताकि वो हमसे खुश हो जाए, हमसे राजी हो जाए। अभी तो एक छोटा सा झटका रब ने हमें दिया, बड़ा रहीम, छोटे से झटके से क्या हुआ है, चीखें निकल गई हैं, खौफजदा हो गए हैं, दुनिया की जो बहुत बड़ी एक ताकत थी वो भी खौफ से काम गई, डर गई है, चीखें उसकी भी निकल गई हैं, जी मईशत कमजोर हो गई, हम आई हम तो किसी तरह से दोबारा उठ नहीं सकेंगे अपने पाँव में, हमें बड़ा अरसा लगेगा दोबारा। तो ये सोचने का लम्हा है हमारे लिए, ये बड़ा सोचने का लम्हा है कि क्या हमने किया, ये हम पे इम्तिहान या आजमाइश अल्लाह की तरफ से क्यों आई, ऐसा क्या हमारा अमल था जिसके नतीजे में हमें अल्लाह ताला ने पकड़ लिया है। अब जो कुछ भी था, जो कुछ कर लिया हमने, जो कुछ हम जुल्म ढा लिए, हमारे से मुराद तमाम सिर्फ उम्मत मुस्लिम नहीं, तमाम दुनिया, तमाम इंसान, ऐसा क्या हमने किया जिसके बाद अल्लाह ताला ने हम पे इतनी सख्त आजमाइश भेज दी कि हम उसको सह नहीं पाए। अभी तो छोटी सी आजमाइश है, रब की तरफ से छोटी सी आजमाइश है, हम उसको सह नहीं पाए। तो हम हमारे पास जो महीना आया, मैंने जो आयत आपके पास सूरह बकरा की पढ़ी थी उसमें शहर रमजान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, यानी रमजान का महीना अल्लाह ताला ने मेंशन किया, जिक्र उसका किया है और कुरान का साथ जिक्र किया है, रोजों की बात बाद में हुई है, रमजान के साथ कुरान पाक जुड़ा है क्योंकि कुरान पाक इसमें नाजिल हुआ था। तो हमें क्या करना है, हमने इसको पकड़ लेना है, ये अल्लाह की रस्सी है जिसको हमने, जो अल्लाह ताला ने जमीन की तरफ लटकाई है, हमने इसको पकड़ना है। और अल्लाह ताला की तरफ से हमारे पास ये बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी रहमत है, मस्जिदें तो बंद हो गई लेकिन कुरान हमारे पास बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है कि अगर हम इस रस्सी को मजबूती से पकड़ लेंगे तो अल्लाह ताला जरूर हमसे राजी हो जाएगा, अल्लाह ताला जरूर हमें माफ करवा देगा, वो बड़ा रहम है, बड़ा फजल करने वाला है। कुरान पाक का नाम चूंकि यहाँ पे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रमजान का जिक्र किया, कुरान पाक में अल्लाह ताला का एक नाम बताया है अल्लाह ताला ने, जिक्र अज़्ज़िक्र यानी याद दहानी। इसको क्यों रमजान में हम खोल के और इसको इसको मजबूती से पकड़ लेंगे, मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि ये याद दहानी है, जो चीजें हम भूल गए थे, जो अहकाम हम भूल गए थे, उसको
उसको दोबारा से याद करने का वक्त आ गया। उसको खोलें, इसको पढ़ें, और हिसाब का वक्त जो हमें ये याद दिला रहा है, ये कुरान पाक हमें हिसाब किताब का वक्त याद कराता है, जिस दिन हमारा हिसाब होगा और सब चीजें वाज़ह होकर आ जाएंगी। इसलिए हम चाहिए कि हम अल्लाह को अपनी अल्लाह की तरफ अगर हम जाना चाहते हैं तो कुरान पाक को पकड़ लें, उसके साथ जुड़ जाए, और बहुत खुश नसीब है जो कुरान के साथ जुड़ जाते हैं। अगर आप देखें तो हमारे असलाफ भी इस महीने को गनीमत जानते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हज़रत खदीजा फरमाती हैं, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रमजान का महीना शुरू होने से पहले नबी पाक मुकम्मल तैयारी करते थे। इसकी तैयारी क्या करते थे, हमारी तैयारियां क्या है, नबी पाक की तैयारियां ऐसी नहीं थी जो हमारी तैयारी है, घरों को साफ करना, कपड़े से धुआ लेना, बहुत सारे के हिसाब किताब ना हमें कपड़े पहनने हैं। नबी पाक की तैयारी क्या होती थी कि वो तमाम कुरान पाक को दोबारा एक दफा पढ़ाते थे। जिब्राइल अमीन नबी पाक के पास आते थे, वो कुरान पाक उनको सुनाते थे, नबी पाक जिब्राइल अमीन को सुनाते थे कुरान पाक। रातों को कयामुल लैल की तैयारी करते थे, रातों को जागने की, कयाम करने की तैयारी करते थे। ये तैयारी नबी पाक की होती थी रमजान से पहले, कुरान पाक के साथ इसलिए जुड़ जाए। अगर हम ये देखें हमारे असलाफ क्या करते थे, तो हमें इसी के मुताबिक अपने आप को सीधा करना है, अपने अमाल की तरफ नजर दबानी है, अपने आप के अपने अंदर झांकना है, अपने आप को देखना है कि हम किधर हैं। रमजान का आना और ऐसे मौके पर आना हमें ये बता रहा है, हमें ये इंटीमेशन दे रहा है कि हम अब जुट जाए। इस बीमारी ने हमारे सारे ताल्लुकात इर्द गिर्द से तो खत्म कर दिए, लेकिन हमारा ताल्लुक रब से तो जुड़ सकता है। हम जिस जगह पर भी हैं कुरान के जरिए से अपना ताल्लुक कुरान अल्लाह से जुड़े। ये वो रमजान नहीं है जिसमें आप नेकियों के काम और इबादतें कर रहे थे, और वैसा रमजान तो नहीं है जो आप लोगों को दिखाने के लिए कर रहे थे, नहीं भी दिखा रहे थे, फिर भी बहुत सारे लोग ऐसे, बहुत सारे आजमाइशें ऐसे नहीं आती बेटा। मेरे अजीज बहन और भाइयों, आजमाइशें आने के लिए आपको बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, गुनाह करने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, आसान नहीं होता, अपने आप को मारना पड़ता है, अपने जमीर को मारना पड़ता है, अपना इनर सेल्फ मारना पड़ता है, इतना आसान नहीं होता बुराई की तरफ जाना। तो हम अगर बुराई की तरफ जाने की मेहनत कर रहे हैं तो क्यों ना हम उसी को अपने सीधे रस्ते पे आकर उसकी मेहनत करें, क्योंकि अल्लाह ताला की हमारे इंसान में जो रूहे हैं, जो तू हमारे अंदर मौजूद है, उसकी अल्लाह से बड़ी दोस्ती है, अल्लाह से मोहब्बत करती है, क्योंकि वो अल्लाह की कंपनी में रहती है। इसलिए वो चाहती है जब रब का जिक्र किया जाता है, जब कुरान का जिक्र किया जाता है, जब दीन का जिक्र किया जाता है, तो रूह जिंदा हो जाती है, रूह ज्यादा हशाश बशाश हो जाती है। लेकिन अगर इनका जिक्र ना किया जाए तो रूह मुर्दा हो जाती है, और जब रूह मुर्दा हो जाती है तो इनर सेल्फ मुर्दा हो जाता है, इंसान बुराई की तरफ पड़ता है, उसको अच्छाई और बुराई में तमीज खत्म हो जाती है उसके अंदर से। इसलिए हमें क्या चाहिए कि हम अभी भी वक्त है, हम अपनी इबादत में कुरान के साथ मशगूल हो जाए, अल्लाह के साथ जुड़ जाए। अल्लाह हमें हर हाल में आजमाता है, तो ये भी हमारी आजमाइश है, और अल्लाह अपने ही बंदों को आजमाता है। और मोमिन मोमिन वो होता है जो हालात अच्छे होते हैं या बुरे होते हैं, वो हर लम्हा अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने में लगा रहता है। जैसे अल्लाह ताला ने मुत्तकीन की सिफात बयान फरमाई है, और फरमाया अल्लाह ताला ने कुरान में कि मोमिन तंदरुस्ती में हो या फराखी में, हर हाल में अल्लाह की राह में खर्च करता है। अल्लाह ताला देख रहा है कि जब अच्छे दिन थे तो हमने इबादतें करने में कैसा अपना वक्त लगाया, हमारी नीयतें क्या थी। अल्लाह ताला तो हम सबको जानता है, सीनों तक के रास से वाकिफ है। अगर आप कुरान पाक खोल के देखें तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं सीनों तक के रास से वाकिफ हूँ, तुम्हारे जानता हूँ। तो क्या हम पहले इबादतें जो कर रहे थे वो शो ऑफ करने के लिए कर रहे थे, या हकीकत में हम अल्लाह के आगे झुक जा रहे थे, हकीकत में हम अपने गुनाहों पर अपनी गलतियों पर नादिम थे, शर्मिंदा थे। अब हम जो हमारा साइड था पहले, दौरा कुरान में हम जा रहे थे, हम इबादत कर रहे थे, हम अफ्तारियां कर रहे थे, अद्दे का बदला हो रहा था, हम लोग हमारी अफ्तारियां कर रहे थे, जिनकी हम पहले करते थे वो हमारी करते थे। तो अब अगर देखा जाए तो हमें खालिस होना है, अब वो तमाम चीजें खत्म हो गई, मिलना जुलना चूंकि खत्म हो गया, गैदरिंग खत्म कर दी गई। तो अब क्या है, अब हमारी अपनी जात पर इम्तिहान, हर शख्स इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबल है कि वो क्या करता है, क्या अमल करके दिखाता है,
क्या वो रब के लिए करता था या रहते वो दिखावे के लिए करता था। वो दिखावे की बातें अब खत्म हो गई हैं। सूरह फातिर में अल्लाह ताला ने बड़े खूबसूरत तरीके से आयत बयान की है, और ये खास तौर पर जो लोग कुरान के साथ जुड़े हैं वो तो खुश हो जाएंगे इसको सुन के, और जो कुरान के साथ नहीं जुड़े अभी तक वो अपने अंदर कमी महसूस करेंगे। वो महसूस करेंगे कि हम काश हम इस तरफ आ जाए, तो काश की बात नहीं, अभी भी वक्त है, आज है कुरान के साथ जुड़ जाए। तो अल्लाह ताला ने सूरह फातिर में फरमाया सुन्ना अवरसन किताब किताब लजीना सफ़ैना मिन इबादिना, हमने उन लोगों को इस किताब का वारिस बना दिया जिनको अपने बंदों में से पसंद फरमाया। बहुत बड़ी कामयाबी है, अल्लाह ताला ने उन लोगों को चुन लिया है। अस्तफा का मतलब क्या है? चुन लिया अल्लाह ताला ने, जैसे अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नाम है लिखा है मुस्तफा, यानी चुन लिया गया, अल्लाह ने आप सबको चुन लिया। तो अपने बंदों में से अल्लाह ताला जिन लोगों को चुन लेता है वो बड़े खुशकिस्मत लोग हैं, बड़ी खुशकिस्मती की अलामत है कि अल्लाह ताला यहाँ ये अल्लाह ताला फरमाता है कि इबादी मेरे बंदे, खूबसूरत तरीके से पुकारता है अपने बंदे को मेरे बंदे, यानी हमारे बंदों में से खास बंदों को अल्लाह ताला ने अपने काम के लिए चुन लिया है, इस किताब का वारिस बना दिया है। इस किताब के वारिस जो लोग हैं उनकी तीन तीन किस्म की कैटेगरीज, उनको तीन तरह से कैटेगराइज कर दिया। कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया, यानी गुनाहगार भी हैं, जिनको अल्लाह ने इस किताब का वारिस बना दिया। कुछ ऐसे हैं जो दरमियाने हैं, यानी गुनाह की तरफ भी जाते हैं लेकिन नेकी के काम के साथ साथ कर रहे हैं। और सबसे बेहतरीन कौन लोग हैं? जो नेकियों में सबकत ले जाते हैं, अस्साबिकुल अव्वलून, तीन गुनाहों में से सबसे पहले, यानी वो लोग हैं जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया। अल्लाह ताला ने फरमाया गुनाहगार भी मेरे बंदे हैं। बड़ी काबिल तवज्जो बात है कि अल्लाह ताला गुनाहगार को फेंकता नहीं है। हम जैसे आमतौर पर बात करते हैं ये बुरा है हमें से ताल्लुक नहीं रखता, अल्लाह ताला ताल्लुक नहीं खत्म करता। अल्लाह ताला अपने बंदे से बुरा प्यार करता है क्योंकि उसको अल्लाह ने पैदा किया है, उसको हर तरह की नियमतें देता है। जैसे पहले कौमों को नियमतें दी गई, अल्लाह ताला अपने हर बंदे को हर तरह से नियमतें देता है, इनामात नाजिल फरमाता है, फिर आजमाता है कि वो क्या करता है नियमतों के साथ। आया कि वो नियमतें मेरी राह में खर्च करता है और मेरा शुक्र गुजार बंदा बन जाता है, या वो नियमतों से कोई गलत काम कर रहा होता है। तो अल्लाह ताला दोनों तरह से बंदे को आजमाता है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने उन लोगों को भी इस किताब का वारिस बना दिया जो गुनाहगार लोग हैं, अल्लाह ताला नाफरमानों को डिसोन नहीं कर रहा, उनको भी नहीं कर रहा। तो इसको महसूस, ताकि इसको महसूस ना हो कि अगर हो कहे कि हम अल्लाह के रास्ते पर आ गए हैं, हमने तो बड़े गुनाह किए हैं, तो अल्लाह ताला फरमाता है मैंने ऐसा को भी चुन लिया। ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती की अलामत है, यानी अल्लाह की तरफ जाना, पहला कदम उठाना बहुत बड़ी खुशकिस्मती की अलामत है, क्योंकि अल्लाह ताला उसके बाद हाथ पकड़ लेता है। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया ऐ मूसा अल्लाह ने आपको अपने लिए बनाया, कितनी मोहब्बत के अंदाज में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिसको चुन लिया अपने लिए अपनी किताब के लिए तो इससे बड़ा कोई शर्त नहीं हो सकता। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिससे अल्लाह ताला भलाई का इरादा करता है उसको भलाई के कामों के लिए चुन लेता है और खैर करने वाला बना देता है, यानी बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। इसलिए इस रमजान में हम ये दुआ करें हैं हमें इस रमजान में बख्शिश का जरिया बना दे हमारे लिए इस रमजान को, इसको पिछले रमजान की तरह नहीं बस सिर्फ कुरान पढ़ पढ़ कर जैसे हम इकट्ठा करते थे, आज हमने 2 कुरान खत्म कर लिए, आज हमने 10 कुरान खत्म कर लिए, इसको इस रमजान में मैंने बड़े कुरान पाक पढ़े, मैंने इतने पढ़ लिए, इतने खत्म कर लिए, लेकिन क्या किया, क्या उस पर अमल किया? तो अब हमने दुआ करनी है अल्लाह हमें ये रमजान शौरी रमजान बनाने के काबिल बना दे, हम ये रमजान शौरी रमजान बनाकर इसको गुजार सके, यानी ऐसा रमजान जिसे अल्लाह ताला ने पसंद किया, हम अल्लाह को नाराजी कर सके इस रमजान में, उसकी नाराजगी को दूर कर सके। ऐसे जैसे कि तूफान के बाद जब ये रमजान गुजरे तो ऐसा हमें महसूस हो कि जैसे ये तूफान के बाद बड़ी खामोशी हो जाती है, बड़ा सुकून हो जाता है, बड़ा अमन हो जाता है, ऐसे ही अल्लाह ताला हमें इस रमजान के गुजरने के बाद दिली सुकून अता फरमाए, अमन अता फरमाए, खुशहाली अता फरमाए, वो तमाम परेशानियां जो इस तरफ हमें अभी घेरे हुए हैं वो तमाम तरह परेशानियां खत्म फरमाए। कुरान पढ़े इस रमजान में और इतना पढ़े कि जमीन गूंज उठे, हर तरफ
अल्लाह ताला को आवाज आए, अल्लाह ताला हमारी तरफ को तवज्जो हो जाए। अल्लाह ताला फरमाता है फस्करून यस्करकुम, बस तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। तो आप अल्लाह को याद करें, वो आपकी तरफ मुतवज्जो हो जाएगा। अल्लाह ताला यहाँ पर कितनी बात, कितनी प्यारी बात फरमाई। अल्लाह ताला ने खामियों के बावजूद अपने बंदों को इस किताब के वारिसों में से चुन लिया। इस किताब को ये मंजिल नहीं है बल्कि ये अभी मंजिल तो हमारी आगे है, जो साबिकून अव्वलून है, तमाम नेकियों में सबक कर जाने वाले, सबक दिए जाने वाले लोग हैं। तो ये पहला स्टेप है। हमारा मकसद असल में क्या है कि हम बगैर सोचे समझे कुरान को न पढ़ते जाएं, बल्कि इस बार हमें ये सोचना है और ये समझना है, इनकी मार्फत हासिल करनी है, अल्लाह को अपने से राजी करना है, नाराजगी को खत्म करना है, अपने आप को ऐसा नहीं बनाना कि हम फतवा देने वाले बन जाए। सर इमाम मालिक रहमतुल्लाह फरमाते हैं आलिम और फकीर वो है जिसको याद रहे कि उसने कब्र में किन सवालों के जवाब देने हैं। ये है इल्म और इसे कहते हैं आलिम। आजकल जैसे आपके पास व्हाट्सएप के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू बहुत सारा इल्म पास आपके हाथों में है, अप्रोचेबल है, कोई मुश्किल बात नहीं है। लेकिन हमने करना क्या है, क्या वो तो हमसे पढ़ते हैं, पढ़ के आगे फॉरवर्ड कर देते हैं, पढ़ते दे सुन लेते हैं, सुन के हम उसको बस कानों से गुजर जाते हैं, उस पर अमल हमें नजर नहीं आता। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, हमारे से ज़ार लिखा हुआ फसल कर दिए। ये बहुत बड़ा फजल है जिसे अल्लाह दे दे, और ये फजल है, इसका फजल पाना और इस रमजान में पाना ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। इसलिए सिर्फ आज जन्नत अदन में अल्लाह ताला ने वादा फरमाया, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला जन्नत अदन दाखिल करवाएंगे। मुफस्सरीन कहते हैं ये सब के लिए जो लोग कुरान की रस्सी को थाम लेते हैं, उसमें अपने आप को गर्व कर लेता है, उसके इल्म में सीखने और सिखाने में लग जाता है, तो हमारा तो वो अल्लाह ताला के पास बहुत ऊंचे दर्जे होते हैं, उसको जन्नत अदन का उसके लिए वादा फरमाया है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब हम बजाय इसके कि अपने आप को एक्सक्यूजेज में घेरे रखें, अपने आप को इस तरफ ले आए कि अब हमने जी हमारे पास एक्सक्यूजेस, पहले तो बहुत सारे मसरूफ है, हम कहीं जाते हैं, हमारे पास टाइम नहीं होता, हमें खाने बनाने होते हैं। तो ये रमजान हमारा खानों के उससे हट के अपने इतनी जो दावतें करने वाला सिस्टम है वो तो खत्म हो गया, तो अब उसको उससे हट के हमारे पास कोई एक्सक्यूज नहीं रहा। अब हमारा काम क्या है कि हम इस रमजान को बेस्ट रमजान बनाएं, अपने आप को डिसिप्लिन करें, अपने आप को ऑर्गेनाइज करें, कुरान पाक की तालीम को हासिल करें और कुरान पाक को तर्जमे के साथ पढ़ें। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुरान पाक को अगर आप चमड़े में बंद करके और आग में फेंक दें और उसको आग कभी भी न जलाएं, यानी चमड़े से मुराद इंसान, वो इंसान जिसके दिल में कुरान पाक है मौजूद, जिसके दिल के अंदर कुरान पाक की तालीम मौजूद है, उसको अल्लाह ताला ने आग को हुक्म नहीं दिया कि उसको जलाए, क्योंकि आग अल्लाह की मखलूक है और कुरान अल्लाह का कलाम है। तो इस तरफ आने के लिए अपने आप को मुकम्मल तौर पर कुरान की तालीमात के अंदर जज्बे के साथ पढ़ें, शौक के साथ, तड़प के साथ इस इल्म को हासिल करें। हदीस में है कि कुरान पाक के साथ इतना वक्त जो शख्स लगाता है उसे कि उसे दुआएं करने का भी मौका नहीं मिलता, कुरान में इतना मशगूल होता है तो अल्लाह ताला उसे बिन मांगे बेशुमार अता करता है, उस मांगने वाले से ज्यादा अता करता है जो नहीं मांग सकता। अब्दुर्रहमान बेदरानों कूफा में कुरान पाक की तालीम देते थे, 40 साल तक आप उसकी तालीम में जुड़े रहे। लोगों ने कहा कि आप कोई और काम क्यों नहीं करते, आप सारा वक्त इसी काम में लग रहे थे, हालांकि बहुत बड़े फकीह थे और बहुत बड़े मुहद्दिस थे। तो उन्होंने फरमाया कि मुझे ये हदीस नहीं उठने देती जिसमें फरमाया गया कि कुरान पाक को पढ़ने वाला इतना उस तालीम में झुक जाने वाला कि उसको दुआ करने का भी मौका न मिले तो अल्लाह ताला उसको बिन मांगे बहुत अता करता है, मुझे ये हदीस नहीं। इस तरह इमाम जुफर रज़ियल्लाहु अन्हु और इमाम अबू हनीफा के बड़े शागिर्दों में से थे, वो सारी जिंदगी दीन की तालीम हासिल करते रहे। अपनी जिंदगी के आखिरी 2 सालों में इन्होंने कुरान की तालीम हासिल की और हिफ्ज भी किया कुरान, कुरान की तालीम हासिल की, उसको आगे भी फैलाया। तो किसी को इसी तरह उनको ख्वाब में जब वो फौत हो गए तो ख्वाब में नजर आए तो इमाम जुफर से पूछा उन्होंने कि आप किस हाल में हैं, तो फरमाने लगे कि मैं अपनी जिंदगी के अगर वो 2 साल ना लगाता तो मैं तबाह हो गया था, जुफर तबाह हो गया था। यानी कुरान पाक के साथ के साथ जुड़ना, उसकी इल्म हासिल करना, उसकी तालीम को दूसरों तक पहुंचाना, अल्लाह ताला ने क्या फरमा दिया, नबी पाक ने फरमाया अंता अलमुल कुरान व अल्लमहु, जो कुरान सीखे और उसे दूसरों को सिखाए वो बेहतरीन इंसान है। और एक और हदीस में नबी पाक ने फरमा दिया इल्म हासिल करो, आलिम बनो या मुतालिम बनो, तीसरी सूरत इख्तियार ना करो, यानी जाहिलों में से ना हो जाओ, ऐसे ना हो जाओ
जिसमें आप ये कहो कि आपके पास कुरान की तालीम तो है लेकिन आप उसको सुनते तो हो लेकिन समझते नहीं, तो उस पर अमल नहीं करते, इस तरह ना चले जाओ। इस तरह हदीस कुदसी है। अब अगर रमजान शरीफ को देखा जाए तो उसमें रोजे की सबसे बहुत बड़ी एक अहमियत है, तो वो है अस-सौमी। अल्लाह तआला ने फरमा दिया कि रोजा खास मेरे लिए है और मैं इसका अजर दूंगा। यानी हर चीज की डिवीजन अल्लाह तआला ने फरमा दी। अगर तुम ये कुरान पाक का एक हर पढ़ोगे तो 10 नेकियां मिलेंगी, अगर तुम ये नेकी का काम करोगे इसके बदले में तुम्हें इतनी कितना अजर मिलेगा, लेकिन रमजान का रोजे का अजर नहीं बयान किया। तो रोजे का अजर अल्लाह तआला ने, यानी जब रोजेदार दाखिल होगा तो उसको पहाड़ों के पहाड़ नजर आएंगे, उसके लिए अजर इतना होगा, अनकाउंटेबल होगा। यानी इसलिए अल्लाह तआला से दुआ है कि अल्लाह तआला हमें शौरी रोजा रखने की तौफीक अता फरमाए। यानी हम अपनी आंखों को इस्तेमाल करें तो हराम से रुक जाएं, कानों को इस्तेमाल करें तो सोच समझ कर इस्तेमाल करें, जुबान को इस्तेमाल करें तो सोच समझ कर बोलें, अल्लाह की नाफरमानी से हम रुक जाएं। सौम इसी को कहते हैं, यानी शौरी रोजा। शौरी रोजा जिसने रखा उसको अल्लाह तआला इतना अजर देगा जिसका अल्लाह ने उसे वादा किया है, और रोजा रखने वाले के लिए जन्नत का रास्ता आसान फरमा देगा। आखिर में हम वक्त के शॉर्टेज की वजह से आखिर में हम दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह हमें इस रमजान को सेहत और ईमान के साथ हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, हमें और हमें हमारे वालिदैन के लिए बेहतरीन अजर सवाब इकट्ठा करने का ये महीना बनाए। अल्लाह ताला इस महीने में हमें वो अपनी वो आइडेंटिटी दे दे जिससे वो हमारे सोचने का नुकता नजर तब्दील कर दे, दुरुस्त कर दे। अल्लाह ताला इस रमजान के महीने में हमें कुरान पर वक्त लगाने वाला बना, अल्लाह इस कुरान पर ऐसा अमल करने वाला हमें बना दे कि जो हमें देखे वो इस पर शौक से, खुशी से इस पर अमल करने की तरफ आ जाए। अल्लाह ताला हमें हमारे वालिदैन के लिए और हमारी औलादों को हमारे लिए बेहतरीन सदका जारिया बना दे। अल्लाह ताला हमारे में जो कमी है, जो खताएं हैं, जो गुनाह है, वो सब माफ़ फरमा दे। अल्लाह इस रमजान की बरकतों से हमारे लिए हमारे अंदर सेल्फ कंट्रोल करने वाला हमें बना दे। अल्लाह ताला इस इल्म की हमें असर पर हक वाली दौलत अता फरमा दे। तमाम बीमारों को अल्लाह ताला दुरुस्त फरमा दे, तंदुरुस्ती अता फरमा दे, और जो मोमिनीन जो मरहूमीन यहाँ दुनिया से रुखसत हो चुके हैं अल्लाह ताला उनको अपने अपने खास खास जगह अता फरमा दे, और अल्लाह ताला हमें सबको आखिर में जन्नतुल फिरदौस अता फरमा दे। आमीन सुब्बा आमीन। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकअल्लाह।